हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अल्फ़ाबेट। तो जानते हैं कलर नेम। येलो कलर, पर्पल कलर, रेड कलर, पिंक कलर, ऑरेंज कलर, लाइट ग्रीन कलर, ब्लैक कलर, ग्रीन कलर। ए फॉर एरोप्लेन, ए फॉर एरोप्लेन। B for bat, B for bat. C for cow, C for cow. D for duck, D for duck. E for egg, E for egg. F for fan, F for fan. G for grapes, G for grapes. H for hat, H for hat. Thank you.